तो उसकी पूर्णाहुति करते हैं, उद्घाटन करते हैं, महाशिव पुराण कथा कराते हैं, हवन कराते हैं। अब भगवान शिव ने कहा भाई देवी हमारा महल तैयार हो गया है तो सब जगह निमंत्रण दे दो, सबको बुलाओ। सबको बुलाने का आयोजन रख दिया। बैकुंठ में माता लक्ष्मी को भी बुला लिया, बैकुंठ से माता लक्ष्मी को भी बुला लिया। अब जब माता लक्ष्मी आती है तो माता सती के भी अभिमान आ जाता है और अभिमान में बात करती है, देख बना लक्ष्मी तूने कहा था ना तारा पति तो बाबूजी हैं, दूनिया रमावे डाकण पुत्र। अरे ये उस बाबा जी ने महल बनाया, देख तेरे से दूना महल है। अब भगवान शिव गटगट के जानने वाले हैं। भगवान शिव ने विचार आ गया इस महल का, इस सती के अभिमान आ गया है और भगवान अभिमान के नहीं है। अभिमान करता है अभिमान चूर हो जाता है, अभिमान नहीं करना चाहिए। उस महल की पूजा करने आए थे ब्राह्मण जो लंका से पधारे हैं, आए हैं। लंकापति राजा वहां पहुंच गए हैं। समुद्र के किनारे तैयार हो रहा है महल। भगवान शिव ने विचार लगाया इस देवी का अभिमान आ गया है। भगवान शिव कहते देवी मैंने कुछ ब्राह्मण संतों को बुलाया है, इनको विद्या तो दे दूं, विद्या में क्या दूं? और जब जजमान प्रसन्न हो जाता है तो क्या कहता है, महाराज मांगे जी दे दो। जजमान जब प्रसन्न हो जाता है कहता है मांगे जी दे दो। अब भगवान शिव उनके घट में विराजमान हो जाते हैं। घट घट में बस क्यों रे महरव अविनाशी, घट में विराजमान हो जाते। कहा है ब्राह्मणों से भाई मांगो, क्या मांगना चाहता है? ब्राह्मण ने विचार लगाया क्यों नहीं मैं पूजा करता करता ही रह जाऊं। अरे भगवान शिव से इस महल कोई क्यों नहीं मांग लूं। जय हो। भगवान शिव ने कहा भाई मांगो। महाराज हमें तो ये महल ही दे दो। भगवान शिव ने कहा ततस्तु दिया। माता सती कहे प्रभु ये क्या कर दिया? माता सती क्रोध में हो गई। जय हो। अरे पापी तूने मेरा महल छीन लिया। भगवान शिव ने कहा भाई चिंता नहीं करना, मैं 10वां अवतार में हनुमान अवतार लूंगा और तुम मेरी पूंछ बन जाना। माता सती ने कहा एक दिन तेरा महल जल के राख हो जाएगा। भगवान शिव ने कहा मैं 10वां अवतार में हनुमान अवतार लूंगा, तुम मेरी पूंछ बन जाना। अब वो महल किसका था? किसी को पता? लंकापति राजा, ये महल उसका था। भगवान शिव से मांग लिया। भगवान शिव ने कहा, माता सती कहने लगी भगवान आपकी लीला का पार नहीं पाते, आप तो घट घट के जानने वाले हैं। जय हो। शंकर भोलेनाथ तेरा डमरू, अरे बाजरिया पर्वत में भोलेनाथ तेरा डमरू, बाजरिया पर्वत में। ओ बाजरिया पर्वत में, ओ बाजरिया पर्वत मेरे भोले नाथ तेरा डमरू, बाजरिया पर्वत में भोले नाथ तेरा डमरू, बाजरिया पर्वत में। हर हर महादेव।
डमरू बाजन लागे, जब तेरा डमरू बाजन लागे, भगता के मन आनंद छावे। भक्ति बढ़ाई आनंद आई बाजरिया डमरू में, भक्ति बढ़ाई आनंद आई बाजरिया पर्वत में। हर हर महादेव। पर्वत में, अरे बाजरिया पर्वत में, बोले नाथ तेरा डमरू बाजरिया पर्वत में। डमरू की लीला न्यारी, तेरी जटा में गंगा भारी। तेरे डमरू की रे लीला न्यारी, तेरी जटा में गंगा भारी। भगता की बढ़ाई कन्याण बाजरिया पर्वत में। ओ बोले नाथ तेरा रे डमरू बाजरिया पर्वत में। हर हर महादेव। पर्वत में, अरे बाजरिया मंदिर मेरे, बोले नाथ तेरा डमरू ओ बाजरिया पर्वत में। शेष नाग का त्रिनयन बनाया, ओ शेष नाग का मुकुट बनाया। चंद्रमा ने माथा पे सजाया, चंद्रमा रे बाबा माथा पे सजाया। भगता के लगाए पार बाजरिया पर्वत में। ओ बाजरिया पर्वत में, अरे बाजरिया पर्वत में। बोले नाथ तेरा डमरू बाजरिया पर्वत में।
तेरा डमरू बाजरिया पर्वत में। पर्वत में, हर बादरिया पर्वत में। बोले शंकर भगवान